मानसून ने केरल में दस्तक दे दी है। झमाझम बारिश के बाद कर्नाटक के बेंगलोर में खतरनाक बारिश हो रही है और इसी के साथ साथ तेलंगाना की बात करें तो दक्षिण पश्चिम मानसून तेलंगाना में हिट हो चुका है, जिसके बाद तेलंगाना में बारिश का अनुमान लगाया जा रहा है। 1-2 सप्ताह के अंदर भारी बारिश का अनुमान भी लगाया जा रहा है। तो आज बात करें कर्नाटक में, तो कर्नाटक में बेहद बारिश हुई है, जिसके चलते वहाँ के हालात ख़राब हो गए हैं। मानसून ने आते से ही अपना रूप दिखा दिया है और भयानक बारिश, घंटों घंटों वहाँ बारिश हो रही है। इसी के साथ साथ तेलंगाना को भी सतर्क रहने को कहा गया है, क्योंकि मानसून यहाँ भी हिट हो चुका है। बस अब झमाझम बारिश के लिए तैयार रहिए।